हर महादेव दोस्तों, यह है रॉयल एनफील्ड की स्टैंडर्ड। इसमें आवाज़ें आ रही हैं। गाड़ी है BS6 और मात्र कितनी चली है देख सकते हैं आप, 13,529 किलोमीटर गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। अभी इसकी किक की स्प्रिंग वगैरह भी टूटी पड़ी है, ये भी सब काम करना है। अभी आपने आवाज़ सुनी थी किस तरीके से खड़ी कर रही थी ये, और 2 से 3 महीने से गाड़ी खड़ी है। स्टार्टिंग वगैरह आवाज़ें आप सुन रहे होंगे इसमें कैसी आ रही है। करते हैं इसे ओके रिपोर्ट, और ओके होने के बाद ये आवाज़ें वगैरह सारी ख़त्म करते हैं। फिर आपको कस्टमर का रिव्यू भी लेंगे, फिर आपको दिखाते हैं नेक्स्ट वीडियो में।